Assalamu alaikum guys. So today I'll be telling you about solar water heater, which you can purchase. It's very good for winters because you don't need to purchase because you don't need any gas or anything to get your water boiled in winters. All you have to do is you have to install this solar water heater. It's very environmental friendly and also it's very cost effective as well. What we have from where from where I purchased this equipment. Here's the number. Equipped solar water heater. Here's the website and here's the telephone number from where you can contact and you can order your device. Now the thing is that you don't need all you need to do is this is a water tank and it just get fills with your normal water supply. You don't need to add up any gas or anything. But the good thing is that suppose in those areas where you don't have enough uh, sunlight, as you can see over there, as you don't have a lot of sunlight, what you can do is you see this wire monitors the temperature of your water inside this container, and it also what it does is it also lowers the temperature. You can also lower the temperature according to your their desires, and you can also heat water with this electric wire. All you have to do is if you connect it with they'll give you a specific panel with it. And as you can see, there are 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. We have 20 tubes inside it, which helps the water to boil. And the build quality is not that good, but it's quite good enough to bear the what you call the weight of this water. But in Pakistan, I bought it in installments from the gas company known as Sui Northern Gas. I bought it in installments. I used to pay like 1800 rupees. So I'll be speaking in Urdu now for those viewers who don't cannot understand English. अब ये है कि आप इसको है ना इंस्टॉल कर सकते हैं और मंगवा सकते हैं सुई गैस की जो आपका बिल आता है बिल में ही आपकी इंस्टॉलमेंट्स कट ऑफ हो जाएंगी। ठीक है, तो ये काफ़ी अच्छी डिवाइस है। ठीक है, सस्ता भी है। तकरीबन आपको पड़ जाता है 38-40 थाउजेंड का पड़ जाता है। अगर गैस वाला आप हीटर लें तो तब भी आपको इतना का तक 20-25 हज़ार का पड़ जाता है। गैस का बिल अलग से होती है। ये वन टाइम इन्वेस्टमेंट होती है। एटलीस्ट आपके आपके 10 to 15 ईयर्स किधर भी नहीं गया, इसकी लगातार सफाई होती रहे। ठीक है, इसके थ्रू मेंटेनेंस होती रहे। जैसे भी यहाँ पर ये सफाई हो जाए, ठीक है, यहाँ तो जंग लगे, उसको पेंट शेंट हो जाए, तो ये उसकी है ना, ये आपके ऊपर होता है कि आप इसके ना लाइफ टाइम कितना ज़्यादा कर सकते हैं। इसमें आपको लिटरली कुछ भी नहीं करना, सिर्फ पाइप कनेक्ट करना और ये वायर कनेक्ट करने। वायर से भी आप अपना पानी गर्म कर सकते हैं। ये इसका कनेक्शन है वायर्स का। ठीक है, वो इसका मॉनिटरिंग कनेक्शन है। ठीक है, लेकिन मैंने इसको ऐसे ही कनेक्ट किया हुआ है, सोलर सोलर पे चलता है। सर्दियों के लिए तो बहुत अच्छी चीज़ है। आपको मतलब है ना, कोई गैस के बिल को कुछ भी नहीं होता। बस चुप करके लगाएं और है ना गर्म पानी एंजॉय करें। तो अगर आपका जो बिल आता है, ठीक है, उसमें आप अपनी वेबसाइट पर भी सुई गैस की वेबसाइट पर भी बुक कर सकते हैं। आप इनकी हेल्पलाइन कॉल करके वहाँ से भी आप बुक करवा सकते हैं। ठीक है, तो उसके अलावा इसकी जो इंस्टॉलमेंट्स आती हैं तकरीबन 40। अभी तो उस टाइम मैं 38 का मंगवाया था, अभी क्या पता 45 का पहुँच गया होगा। तकरीबन 1000-1500 1500 या 1800 रुपये इसकी है ना होती है इंस्टॉलमेंट ना। डिपेंड करता है आप कितनी इंस्टॉलमेंट रखवाते हैं। अगर आप ज़्यादा इंस्टॉलमेंट रखवाएं 2000 पर मंथ तो सबसे बेस्ट रहता है। तो इससे फिर आपका तकरीबन 1 ईयर का प्लान होता है। 1 ईयर के अंदर अंदर आपके है ना ख़त्म हो जाती है इंस्टॉलमेंट्स, और आपका मतलब जितना आप गैस भरोगे, गैस के बिल भरोगे, उतनी इतनी बिल में आपका है ना तकरीबन 10 साल का है आपका 10 साल के लिए आप फ्री हो जाते हो। मतलब है ना आपको कोई बिल पे नहीं करना, आपको कुछ पे नहीं करना। ऑल यू हैव टू डू इज़ परचेज एंड बाय। ठीक है, तो बस ये बहुत सिंपल से बहुत अच्छे से इक्विपमेंट है। ठीक है, आप अपना वाटर हीट कर सकते हैं। ठीक है, तो आई गेस इट्स अ वेरी गुड थिंग टू डू एंड इट्स अ वेरी गुड परचेज, स्पेशली जो लोग होते हैं ठंड इलाके में, फॉर दोस्त पीपल इन आज़ाद कश्मीर। ठीक है, और बाकी दीगर इलाके हो गए स्वात स्वाबी। ठीक है,
उनके अलावा हुंजा वगैरह नॉर्थन एरियाज़ में जो लोग रहते हैं उनके लिए काफ़ी अच्छी चीज़ है, ठीक है। तो वहाँ तो गर्म पानी काफ़ी इशू होता है, स्पेशली होटल्स वगैरह में। तो ये अगर इंस्टॉल कर लें, ठीक है, इंस्टॉल कर लें तो फिर मतलब काफ़ी ज़्यादा बचत हो जाती है इस चीज़ की, गैस के बिलों से, हर चीज़ों से। ये आप सुई गैस का जो मीटर होता है आप उसमें यहाँ इंस्टॉल डिवाइस मंगवा सकते हैं। एक मंगवाएँ, दो मंगवाएँ, तीन मंगवाएँ, चार मंगवाएँ, पाँच मंगवाएँ, आपको बस इंस्टॉलमेंट्स पे करनी है। और उसका बहुत ही गवर्नमेंट का प्लान है, और मतलब इसमें कोई एक्स्ट्रा चार्जेस वगैरह भी नहीं होते कि आप कोई सूद छूट लेंगे। बस आपको नॉर्मल से ही होता है जो कुछ भी होता है। इसलिए अगर आपने परचेज़ करना है तो फिर आप है ना स्विगी गैस की वेबसाइट पे जाएँ, या मैं आपको हेल्पलाइन नंबर शेयर कर देता हूँ, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ से आप डायरेक्ट कंपनी से मंगवा सकते हैं। ये है 0514434178। देयर विल बी enerquip.com.pk सोलर वाटर हीटर। ये enerquip इसकी कंपनी का नाम है, ठीक है। इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी, ग्लास ग्लास पैनल्स हैं, ठीक है, जिसमें वाटर हीट करता है। इसमें सोलर गिरती है, लाइट गिरती है, और फिर है ना ये काफ़ी अच्छी डिवाइस है, ठीक है। इसके अलावा इसमें आते हैं एक स्टैंडर्ड रॉड का आता है, जिसमें रॉड से ज़्यादा टंकी थोड़ी बड़ी होती है, ठीक है, अकॉर्डिंग टू द हाउस। हमारा हाउस है तकरीबन ये कनाल एक का, तो उसमें चार वॉशरूम है, चार वॉशरूम्स के लिए काफ़ी हो जाते हैं ना। और उसमें पानी इतना गर्म होता है कि सपोज़ अगर आप कह लें, अगर आपका 1 लीटर वाटर भी निकलता है ना, 1 लीटर वाटर भी इतना उसका टेम्परेचर तकरीबन 98 100 डिग्री बॉइलिंग टेम्परेचर में होता है। तो और वो काफ़ी ज़्यादा मतलब है ना हीटेड होता है वाटर ऑलरेडी। तो उससे काफ़ी अच्छा है, ठीक है। तो ये है कि उसकी जो प्राइस वेरिएशन उसकी डिपेंड्स ऑन ट्यूब्स ना। हाँ, ये होता है कि आप जब इंस्टॉल करें तो आपने बहुत ख्याल करना होता है, ये प्रोफेशनल काम होता है। ऊपर वो सोप वगैरह लगा कर उसको फिक्स करते हैं, ठीक है, और नीचे भी सोप वगैरह लगा के फिक्स करते हैं, ताकि ग्लास एक बार बैठ जाए। ग्लास एक बार बैठ जाए आराम सुकून से ना, तो उसके बाद फिर है ना कोई इशू नहीं होता। तो बाकी ये खुद तक होता है कि आप कितनी मेंटेनेंस कर सफाई करते हैं, ठीक है। इसको जब गर्मी बहुत तेज़ आती है आप उसको कवर करके रख सकते हैं, कवर कर धूप ना पड़े, ठीक है। तो उसको मतलब है ना आपका ये टब और ये आपके ये जो टैंक होती है ये बची रहती है, आपके जो रॉड्स होते हैं ये बचे रहते हैं। अब इतना गर्म हुआ है इसको मैं हाथ लगा बर्दाश्त नहीं कर सकता, ठीक है। इट्स लाइक अराउंड 78 और 80 डिग्रीज। तो ये बाकी ये है कि अभी एम्बेडेड है इसमें। यहाँ फर्श डलवाया था हमने, फर्श तो ऊंचा किया था छत का, तो उसकी वजह से भी देखे कंक्रीट, इसमें कंक्रीट लगाई है। कंक्रीट की वजह से इसकी स्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो चुकी है। बाकी ये इसमें एक एक्स मार्जिन दिया हुआ है, ठीक है, एक्स रॉड्स लगाए हुए हैं सपोर्ट के लिए। एक इसका सपोर्ट यहाँ होता है, चार सपोर्ट यहाँ होते हैं। इसकी इंस्टॉलेशन बहुत ईजी है। ये इसके नट्स होते हैं, पहले आप इसका स्टैंड लगाएंगे, ये नट्स सारे जो आप देख रहे हैं ये आप नट्स सारे फिक्स करेंगे। नट्स फिक्स करने के बाद आप है ना नीचे इसके ऊपर टैंक फिक्स करेंगे। टैंक फिक्स करने के बाद आप एक एक रॉड जो डालेंगे। अब हमारे पास कितने रॉड्स हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 रॉड्स हैं, ठीक है। 20 रॉड्स आपने डाल दिए तो वो बहुत ज़्यादा बेहतरीन हो जाता है, जिसका आपका जिस वजह से आपका पानी है ना क्वाइट अच्छी क्वांटिटी में गर्म हो जाता है। और उसकी जो इस वाटर टैंक की जो क्वांटिटी है अप्रॉक्सीमेटली है तकरीबन होगी आई गेस अराउंड 65 to 70 लीटर्स होनी चाहिए। 75 65 75, ठीक है, इतनी होनी चाहिए लीटर्स में वाटर। तो उसकी काफ़ी अच्छी कैपेसिटी होती है वाटर की भी। आप छोटे टैंक मंगवा लें तो वो काफ़ी बेहतर रह जाता है एज़ कम्पेयर टू थोड़ा बड़ा। तो बाकी तो यही चीज़ होती है, काफ़ी अच्छी चीज़ है। तो बाकी मैं अपने सब पाकिस्तानी भाइयों को और बाकी जो इंटरनेशनल लोग हैं, ठीक है, I would highly recommend them to purchase this item. It's because very good for those people who are living in like quite cold areas, especially in Canada, USA, UK, and other areas as well, because it's a very uh, friendly, eco-friendly equipment. It doesn't have any gas emissions. It does not give out carbon dioxide or anything. All it does, uh, let me show you a vent where it gives out hydrogen oxide emissions. This is the emission where the heated water comes out of it, the vapors. And for any further information, if anyone
If anybody wants to contact me to how to order, or if they want to purchase it in slums, if they're living in Pakistan, they can contact me. They can comment over there, and I'll guide you further for it. Thank you so much.